क्या आपको पता है कि जब आप छींकते हैं तो लोग आपको ब्लेस यू क्यों बोलते हैं? क्योंकि पहले के लोग ऐसा मानते थे कि जब आप छींकते हो तो डेविल आपकी आत्मा को स्नैच कर रहा है। और इसका साइंटिफिक रीज़न ये है कि जब आप छींकते हो तो आपका हार्ट मिली सेकेंड के लिए स्टॉप हो जाता है और आपको कभी भी अपनी छींक नहीं रोकनी चाहिए, क्योंकि इससे आपके आँखों के और ब्रेन के वेसल्स रैप्चर होकर डैमेज हो सकते हैं और आपकी मौत भी हो सकती है। लाइक एंड सब्सक्राइब फॉर मोर।